5 पैसा का औकात नहीं, खाली ऐसे बोलते रहता है। काचू बाबा आगे देखो तो। लाओ। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? कैसा है? सही है भाई, खाए में लेकिन मस्त रहेगा, नमक थोड़ा ज्यादा लेकिन खा जैसा है ना? खा जैसा है। वही तो, लेकिन कुत्ता मुँह दिया तो बोलता है नहीं खाए लायक है। दिखने लो